यहाँ पास में मधुबन आश्रम है, जो दिल्ली में अरविंदो आश्रम है, उसकी ब्रांच है। तो उन्होंने हमारे लिए ये लैब स्पॉन्सर करी है। क्या बना रहे हो? ऑक्जेलिक एसिड M/10। कुछ तो ऐसे तो जैसे आपको समझ नहीं आ रहा होगा बिल्कुल। समझा लो, अभी आप ऐसा करो ना, आप समझाओ बेटा सौरभ भैया को क्या कर रहे हो, तो समझ में आएगा, तो मेरे को समझ में हम ऑक्जेलिक एसिड का बना रहे हैं M/10 में, और उसका फॉर्मूला होता है CuSCOH.2H2O। क्या बना रहे बताओ, क्या बोला उन्होंने? क्या बोला बताओ? कुछ तो बना ही रहे हैं अच्छा सा।